निखिल बहुत डाउन हो जा रहा है। बॉडी सीधा रखो, रनिंग पोजीशन में रखो। बॉडी कैसे इतना झुक के दौड़ता है? हाथ थोड़ा ऊपर रखो निखिल, हाथ एक एक ऊपर, हाँ शोल्डर लेवल में। चल शाबाश, लिफ्ट योर नीज, आगे उठाओ, डोंट स्टॉप। चलो शाबाश, 20 सेकेंड्स लेफ्ट। चलो फास्ट फास्ट फास्ट, चल निखिल। 50 सेकेंड्स ओवर, लास्ट 10 सेकेंड। चलो आई, चीटिंग नहीं, चीटिंग नहीं। चलो फास्ट करो, फास्ट करो। लास्ट 4 सेकेंड्स, 2 1 स्टॉप। वेरी गुड।